नमस्कार, मैं डॉक्टर विशाखा गुप्ता, ईएनटी कंसल्टेंट एट सुश्रुत मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल कोटा। आज हम बात करेंगे ड्राई कफ के बारे में। ड्राई कफ क्या होता है? ड्राई कफ होता है आपके एयरवेज में इरिटेशन होता है, उसकी वजह से सूखी खांसी आती है जिसमें बलगम नहीं आता। इसके प्रमुख कारण होते हैं एलर्जी, पोस्ट नेजल ड्रिप, एसिड रिफ्लक्स, स्मोकिंग। इरिटेंट्स की वजह से जो सूखी खांसी होती है वो अपने आप ठीक हो जाती है, लेकिन अगर आपकी खांसी 3 हफ्ते से ज़्यादा हो और उसके साथ सीने में दर्द हो, गले से खून आए, सांस फूले, तो आप अपने ईएनटी स्पेशलिस्ट से मिलिए, जिससे वो कारण डायग्नोस करके आपका सही इलाज कर सकें। ड्राई कफ को रोकने के लिए आप पानी ज़्यादा पिएं, एलर्जेंस को अवॉइड करें, स्मोकिंग अवॉइड करें और ह्यूमिडिफायर यूज़ करें।